वेलकम भाइयों, मैं शाहरुख मैकेनिक और मैं आज आपको बताऊंगा जब गाड़ी हमारी गड्ढे में या ब्रेकर कूदती है तो एक आवाज़ आती है कट से करके। जैसे अपन ने ब्रेकर गाड़ी को कूदाया तो एक आवाज़ आती है कट करके। अब वो आवाज़ आती क्यों है, क्या कारण है उस आवाज़ का, आज अपन उसके बारे में बात करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो आवाज़ क्यों आती है ना। ये देखो, ये है व्हील जॉइंट। ये व्हील जॉइंट है, ये जब ख़राब हो जाता है तो ये देखो कितना लूज हो गया ये, और मट्टी वगैरह, ये बुट फटने के बाद में इसमें मट्टी जाने से ये पूरा ख़राब हो गया, इसमें पिले आ गई है वाली। देखो इसके कारण ये आवाज़ आती है गाड़ी में। ये देखो, ये ऊपर वाला व्हील जॉइंट है, ये देखो कितनी पिले आ गई, ये बिल्कुल एकदम फ्री हो गए है ना। ये पिले नहीं रहना चाहिए, इसमें फ्री रहें तो भी चल जाएगा, जैसे फ्री रहें तो चल जाएगा, लेकिन ये जो ऊपर नीचे जो पिले आ रही है इसमें, ये वाली पिले जो ऊपर और नीचे हो रहा ना, ये पिले आ रही है, ये पिले नहीं रहना चाहिए इसमें, तो अपनी गाड़ी कोई आवाज़ नहीं करेगी। ठीक है भाइयों, तो यही आवाज़ का मेन कारण रहता है। जैसे ब्रेकर पे अपन गाड़ी चढ़ाते हैं और जब वो ब्रेकर कूदती है गाड़ी तो आवाज़ करती है कट करके, आवाज़ जो आती है उसका ये सबसे मेन कारण रहता है। ठीक है भाइयों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ में।